आगे मैं आपके व्लॉग में आऊँगा। यार मेरा सॉन्ग आ रहा है, आप लोगों ने लाजमी सपोर्ट करना। अस्सलामुअलैकुम, वी आर बैक टू अनदर व्लॉग। जैसा कि आप मुझे जानते हैं आसिफ बर्रा नहीं। तो यार आज तो कुछ सीन इस तरह के अभी हम आए हुए हैं बाइक वगैरह वॉश करवाने, अकेडमी से सीधा आ रहे थे। मैंने कहा चलो वॉश करवा देना बस से। भाई भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सेफ साहब क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं? शुगर अल्लाह का, शुगर अल्लाह का। अब बॉनफायर है यार, आज कॉलेज में चलोगे मेरे साथ? नो ब्रो, आज का कोई सीन नहीं। आज थोड़े से काम है करने वाले, नहीं तो न अगर काम ना होते तो आपको कह देना था जरूर। सॉरी यार ब्रो, सॉरी। आज चलो कोई गल नहीं, आप तो हो ना मेरे साथ। आप लोग जब हमारे साथ हो तो हम क्यों ना जाए फिर। तो आज जब हम अभी बाइक वगैरह वॉश करवाने आए तो मैंने कहा यार फॉर्च्यूनर वॉश होगी ना, साफ सुथरी होगी फिर हम जाएंगे यार, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। तो अभी बाइक वगैरह वॉश करवाते हैं, देखते होगी या कि नहीं होगी। चलते हैं, लेट्स गो। 1 hour later. रेडी हो गए, कॉलेज आ चुके हैं क्योंकि आज इधर है बॉनफायर। मैं आपको चेक करवाता हूँ, ये देखें जी, इधर बॉनफायर होएगा, उधर स्टेज वगैरह लगा हुआ है। बाकी आपको हम सारा अंदर मतलब दिखाएंगे क्या सीन बाड़ है। ये हमारे साथ समीर भाई ज्वाइन कर चुके हैं, अस्सलाम वालेकुम। आशिफ डॉन। तो अभी मुदस्सर भाई भी आए हुए हैं, अस्सलाम वालेकुम। तो बाकी बहुत से लोग आए हुए हैं, उनसे भी मिलवाएंगे। आप हमारे साथ ही रहना, बहुत मजा आने वाला है आज। थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के फोटो शूट हो रहा है, खान साहब का है। आप लोगों को कैसा लगा इधर आके? बढ़ के गए हो यार, आप तो ऊपर ही पहुंच गए यार। बस नहीं, आप स्कूल में रहो। A few moments later. अभी हम खाने की आपको चीजें वगैरह सारी चेक करवाते हैं। अभी आपने वो देखनी, इसके अंदर आज का मतलब है क्या क्या। I'm not a saint, you mad? Your sugar-coated doll is not so pure, my bad. I don't give a you stepping on me and that come on mama touch you better than that. You're mad, I guess you're mad. Wore my best pajama for this drama. Why you talking like that, like that, like that? I'm not gonna spend the night, I'm talking. ये भाई यार तब के खाई जा रहे हैं। अशर साहब खाई जाना, तू खाई जाना यार। मैं बस शूट नहीं कर रहा था, इसी वजह से उनको पता नहीं ना कि आप खाई जा रहे हैं। तब किसी ने मैंने शवारमा खाया, फिर पता नहीं क्या क्या खाई जा रहा है। आपको बाब खा वो लगी रोटी नहीं खा गया, जलील हो रही है कि मजेदार है? मजेदार है, मजेदार मजेदार मजेदार। सलाम अलैकुम भाईजान, ठीक हो ना? अब्दुर्रहमान जहाँ पे भी आ जाए, रैपर्स आ जाए, रिपोर्ट करें। सफियान भाई, क्या हाल चाल है? तो ये सर ठीक है। किधर आए हुए? इधर कॉलेज के बॉनफायर फंक्शन में आए हैं। चलो अच्छी बात है यार। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ठीक हो ना? और भाईजान क्या करने इधर खज्जल क्यों होने आए हुए यार? चलो कोई नहीं, हमने एक ही चीज देखनी, बॉनफायर। यार भूख बहुत लगी हुई थी, अभी खाना खाने आए हैं। मैंने कहा चलो बर्गर शर्गर ले लेते हैं, अभी बर्गर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। एक
बर्गर देना चाहिए। रेडी हो चुका है हाँ जी, तो अभी खाते हैं, फिर आपको कहते हैं कैसा लगा। आसिम ब्रो, लक्की भाई, आसिम ब्रो, शेयरिंग इज केयरिंग। ब्लॉग में आ गए, वो बंदे रह गया। मजेदार मजेदार। अस्सलाम वालेकुम। ख्वाब था क्या आपका? ख्वाब था बचपन का? बचपन में मेरा बचपन का ख्वाब था कि मैं आपके व्लॉग में आऊँ। चलो बर्गर ही खिला दे। आ जाओ यार बर्गर वो वाला लेते हैं, वो ठीक है यार। भाई को एक ना सस्ता सा बर्गर दो इनकी शक्ल के मुताबिक। यार आप लोगों को पता है मेरा नया सॉन्ग आ रहा है। इससे अच्छा आ रहा है यार मेरा सॉन्ग आ रहा है, आप लोगों ने लाजमी सपोर्ट करना। चलो बर्गर तो खिला दो आप। आ जाओ, मैंने कहा था आ शक्ल के जाओ मुताबिक बर्गर दो। आ जाओ। वो फिर इसका मतलब सिंगर ही है? नहीं बहुत शुक्रिया, बहुत मंडे आ जाओ यार। बहुत शुक्रिया। मौका तो दो यार। बहुत शुक्रिया। आप लोगों को पता है मेरे हाथ में कुछ भी नहीं, अभी आपको जादू दिखाने लगा हूँ। अंतर मंतर सूख लंतर टाँप लेकर ये आप माहौल चेक कर सकते हैं, क्या सीन चल रहा है अभी स्टेज का। देख सकते हैं शेख साहब भी इधर खड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं ताजी एक बोतल सांते मोटरसाइकिल से पैर मोकिया। आग लगने लगी जी, आग वाला भी आ चुका है। यार मुंह से निकाल है यार, आगे देखे मुंह से निकाल रहा है, देखना अभी अभी कंट्रोल फिर मुंह में पेट्रोल पी क्या करो। बोल्ड खाली हुए लेवल यार, लेवल आ गया यार, लेवल मजा ही आ गया। मजा आ गया यार। ओए होए अंश भाई बहुत आला यार, बहुत ही आला यार उस्मान साहब, बहुत और मजा आ गया यार। ब्रो इधर मजा आया, बहुत मजा आया। ये भी घोड़ा जाम कर रहा है, आप देख सकते हैं। सलमान भाई आपको माइक। A few moments later. हो गया बाबा जी, फिर ओके बॉस, मिलते हैं फिर कभी। गाना रिलीज हो रहा है। चलो फिर मिलेंगे कभी जिंदगी में, क्लास में मिलेंगे। हाँ क्लास ही मिलेंगे। चलो ओके बाबा जी, ठीक है भाई, जान को आप रख लो, हम चले जाते हैं। चलो भाई यार सबको अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। फिर मिलते हैं कहीं नेक्स्ट ब्लॉग में, आप हमारे साथ ही रहना, ठीक है। ओके ओके, टेक माय लव। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
यार ब्लॉग च ले सन हाँ जनाब लाइक करें कमेंट करें एंड ओ यार एक मिनट लाइक करें 1 hour later. ऐसा कि आप जानते हो कि मैं विड्स पे आया था, ठीक है, तो चाबी अभी स्विफ्ट है मेरी गाड़ी है, मेरे से पूछो तो फिर से कहीं जा रही है यार। और चाबी यार मेरी गुम हुई है ना, चाबी नहीं वो मिली तेरी तो- वो यामाहा की, ये मेरी चलो ऊपर हटो। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ये मेरा वादा है। लव यू करो जरा ये ऑल एजुकेटर ओह माय गॉड। तो यार आज का उम्मीद करता हूँ व्लॉग सबको अच्छा लगा होगा। मेरी इंस्टाग्राम आईडी समीर अंसारी 01 फॉलो करें, क्योंकि लड़की है तो डीएम का फॉलो करो। तो यार आज का व्लॉग करते हैं यहाँ पर एंड। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को ठोक के रखें, क्योंकि आपको पता है बेल आइकन ठोक के रखोगे तो मजे मजे के व्लॉग आएंगे। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। तो आज का व्लॉग करते हैं यहाँ पर एंड। ओके अल्लाह हाफिज। और डायरेक्ट